हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू द चैनल गाइस। वेलकम टू द छिरिंग भाई के एक नया ब्रांड न्यू दिन में। ये तो दिन तो नहीं है पर रात है, फिर भी दिन ही बोलते हैं ना हम लोग, क्योंकि मेरा दिन अभी ब्लॉग के लिए अभी शुरू हो रहा है, क्योंकि मैं दिन ही बोलता हूँ। ठीक है, तो अभी भाई साहब मैं रेडी ड्यूटी से आज जल्दी छुट्टी लेके आके भी रेडी हो चुका हूँ और थोड़ा सा राइड के लिए निकलेंगे। आज थोड़ा रात को एक्सप्लोर करेंगे, क्योंकि लास्ट वीडियो भी बना नहीं पाया। हम लोग चर्च स्ट्रीट गया और कोरमंगला गया, बहुत सारा जगह गया। शेरपा ब्लॉक 77 में नवांग, हम तीनों बहुत जगह घुमा पर वीडियो बनाया ही नहीं बनाया था पर वो क्या हुआ ना, बराबर नहीं हुआ, मतलब एग्जैक्ट अच्छा नहीं हुआ। मतलब बनाया था पर आप लोगों को देखने में उतना अच्छा नहीं लगेगा करके मैं नहीं डाला। तो अभी ठीक है, ब्लॉग कल के लिए भी एक सरप्राइज़ है। सरप्राइज़ मतलब राइड है, तो निकलेंगे राइड के लिए भी, रात को जाएंगे। अभी दूसरे जगह जाना है, पहले उधर जाएंगे। ये वीडियो भी नहीं हुआ तो उसके साथ अटैच कर देंगे, नहीं तो ये वीडियो लंबा हुआ तो ठीक है, आप लोग देख लेना। ठीक है, चैनल में नया है तो सब्सक्राइब कर देना पहले ही, डंका डंक करके ना। चलो गाइस, निकलते फटाफट। हेलो माइक टेस्टिंग 1 2 3 4। हेलो चेक करना पड़ेगा ना, क्योंकि बहुत दिन से मैं ये गोप्रो यूज़ नहीं किया था, ऑलमोस्ट हफ्ता दिन हो गया। तो चलो गाइस निकलते हैं। बाइक इसको बराबर टाइट करेंगे। भाई साहब मुझे ना मेरा ये नया फ़ोन इधर ये मैप देखने के लिए डालना नहीं था, क्योंकि क्या होता है ना, आईफोन का मेनली हम लोग इधर मैप डालने के डालता है ना तो बाइक वाइब्रेशन होता है, तो इसीलिए क्या होता है ना, इन लोग का जायरो चला जाता है, वो कैमरा होता है ना, ये शेक होता है ना, वैसा हो जाता है आईफोन उसका। तो इसीलिए मेरा दूसरा एंड्रॉयड था, तो वो नोवंग बाइक का वो ख़राब हुआ था, फ़ोन ख़राब हुआ था, तो वो यूज़ कर रहा है। तो इसीलिए आज के लिए तो ये एडजस्ट कर लेंगे। ओ भाई साहब, फील तो आ रहा है भाई नाइट राइड का। अकेला चलाने का मज़ा ही और है ना। देखो भाई साहब भी आ रहा है। ओह हो। गाइस कैसा लग रहा है आप लोग को? बहुत दिन के बाद ये वाला पॉइंट ऑफ व्यू ना। गाइस एक चीज़ जेन्युइनली पता ना, आप लोग मेरे को ये हफ्ता वीडियो नहीं डाला तो आप लोग ने मेरे को मिस किया कि नहीं किया, जेन्युइनली बताना, कमेंट कर देना। ठीक है, अभी कितने यहाँ से 43 मिनट्स दिखा रहा है। चलते हैं, अभी बज रहा है 7:50, तो थोड़ा जाम मिलेगा अभी ये टाइम पे। देखो आंटी इधर। हेलो हाय। ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ। हाँ, ये पोल के खा रहा है, पोज देता है। हेलो बोलो, हेलो सब्सक्राइब कर देना, बोलो। दीदी पेन ले लो दीदी। छोड़ो हाँ? छोड़, निकालो, गाड़ी आए। चलो भाई सब निकलते हैं यहाँ से। हमारा बारी है रे अंकल। फाइनली बहुत सारा स्ट्रगल, ट्रैफिक में स्ट्रगल करने के बाद मैं एक गलिया में पहुँच चुका हूँ। ये वाला ओह प्यारा लग रहा है ना ये तो। इधर किधर है, मेरे के दोस्त को मिलने के लिए जाना है हॉस्पिटल पे, शेरपा ब्लॉक 77 को मिलने के लिए जाना है, ब्रदर को ना ओह क्या बढ़िया तो लग रहा है ना ये वाला बिल्डिंग, ये वाला देख लो ऊपर लाइट डाला है ना। मस्जिद है क्या ये? शायद हाँ मस्जिद है। बढ़िया। बेंगलोर का गलिया भी घूमेंगे भाई साहब, आप लोग भी घुमाएंगे कहाँ सिलीगुड़ी का गली घूमेंगे, कहाँ दार्जिलिंग का गली घूमेंगे, बेंगलोर का घूमेंगे सीधा इधर पहुंच तो गया पर पता नहीं ये कौन सा किसके अंदर जाना है। मैं एक बार फ़ोन करता हूँ ना। हेलो दा, ए दा कुन चाहिँ इन गर्नु दा? यो डक्टर वर्मा न्यूरो साइन्सेस सब स्पेशालिटी ब्लकमा
न्यूरो सेंटर का अपोजिट एकैछिन है त अंकल ओपीडी ब्लॉक इले है बाइक अलो ओके ठीक है जी थैंक यू ओके थैंक यू ओके थैंक यू सो मच एक्सक्यूज मी ओपीडी ब्लॉक ये उधर है थैंक यू यो पास देखा ल ल गेटमा यतापट्टिबाट हाँ अलग अलग आउनुपर्छ कि म भित्र पर्खिराख्छु ये तो पूजा कहाँबाट देखाउनु अरे यहाँबाट डाइरेक्ट देखा न यहाँनिर गाडी कहाँ राख्नु गाडी उयो भित्रै हुन्छ राख्नु ए अँ ल ल ओके भित्र मान्छे छ नि त दुईजना तिनजना दिँदा पनि हुन्छ ए अँ ल चलो भाई जी चलो न्यूरो सेंटर यही तो बोला था मैं तभी तो ना बोल रहा था मेरे को इधर ही करेंगे The next day. हेलो एवरीवन दिस इज़ द नेक्स्ट डे तो गाइस लास्ट नाइट क्या हुआ ना मैं गया था उधर ऐसा करके बात करता हूँ ना तो फिर लोग बोलेगा कि फ़ोन दिखा रहा है करके बोलेगा तो गाइस क्या हुआ ना लास्ट कल रात को मैं उधर गया था दोस्त लोग के पास मेरा एक दोस्त है और वो इधर बीमार था उसका कुछ ऑपरेशन है इधर बेंगलोर में तो क्या हुआ ना उसको अभी ऑपरेशन है 2-3 दिन में तो मिलने के लिए गया था उधर वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मुझे भी अच्छा नहीं लगा क्योंकि हॉस्पिटल में है मैं जाके वीडियो बना रहा हूँ थोड़ा अच्छा नहीं दिखता है ना तो चलो किसी और दिन बनाएंगे साथ में घूमने जाएंगे तो मौज मस्ती करेंगे वो दिन साथ में बनाएंगे आपको भी दिखाएंगे तो गाइस फिर हम लोग का घर में आके फिर आज किधर जाने का प्लानिंग ही रह गया रात 4 बजे निकलने को था पर 4 बजे तक ये सोया नहीं ये देखो सोया नहीं क्या ये सोता ही रह गया देखो अभी तक भी ऐसा है इसको कल रात से पूरा फीवर हो गया तो क्या हुआ सुबह निकलेंगे करके सोचा था पर मैं सुबह आज 4 o'clock उठा तो इसको देखा बुलाया नवंग करके भाई नींद में क्या उल्टा सीधा बातें कर रहे उल्टा सीधा मेरे को थोड़ी देर तो हो गया क्या होता है ना मतलब अजीब सा फील हुआ अरे बाप रे मैं इसको ही बुला रहा हूँ क्या कि किसी आत्मा को बुला रहा हूँ करके ये उल्टा सीधा बातें करने लगा रात को तो भाई साहब छोड़ो भाई घूमने प्लान कैंसिल करेंगे अब ऐसे में बारिश के सीजन में मानसून है तो कैंसिल करेंगे सो जाएंगे करके सो गए बहुत भाई डर लगा मुझे रात को अभी तक सोए उठा ही नहीं भाई उठ ले जाएंगे भाई किधर रात को क्या बोल रहा था तू वो भाई रात को नवंग बोला था हाँ हिंदी में बात कर रहे हो अभी भाई साहब साला हिंदी में बात कर रहे हैं इतना डर हुआ ना मेरे को तो चलो फिर छोड़ते नहीं आज ब्लॉग ऐसे बनाएंगे घर में सॉरी गाइज दो हफ्ते से मैं ब्लॉग नहीं दे पा रहा हूँ आप लोग को क्योंकि अभी मानसून भी है थोड़ा बारिश का टाइम भी है तो ऐसे ही है थोड़ा पानी आ रहा है बारिश हो रहा है ना तो बाहर घूमने जाने मेरे पास प्रॉपर गियर भी नहीं है अभी रेन जैकेट सभी भी नहीं है तो बाद में खरीदेंगे उसके बाद आराम से जाएंगे तो गाइज वीडियो को थोड़ा लाइक कर देना अभी क्या ऐसा है ना आज का थोड़ा जाएंगे थोड़ी देर में बाहर निकलेंगे आपको भी दिखाएंगे क्या करने है थोड़ा बहुत काम है तो जाएंगे वो दिखाएंगे आपको भी साथ में लेके जाएंगे लो जी अभी हम लोग नहीं मैं निकल गया थोड़ी देर बाइक का काम करवाना है तो हेलमेट लग गया भाई साहब बाइक का काम करवाना है थोड़ा वो साउंड आ रहा था ना मेरा मडगार्ड को वो अभी आज जाके वो पेज डाल के ट्राई करेंगे उसके बाद भी साउंड आया तो सब गाड़ी निकल के फेंक देंगे नया डालेंगे थोड़ा वो करेंगे ना अभी 100-200 रुपये 100 रुपीज़ का समथिंग वो पेज आएगा वो डाल के ट्राई करेंगे मतलब उसका वो भी नहीं हुआ तो उसका फेंक देंगे नया डालेंगे अरे क्या करना चलते ही अभी आज फ्री है तो वही काम कर लेते हैं ना एक देखो इधर है तो मेन क्या है ना ये समघाट है ना समघाट ये इधर का ये मटेरियल का आवाज़ आ रहा है बोल रहा था पता नहीं देखते हैं आज एक बार फिर से चेक करेंगे इसी से आवाज़ आ रहा है इधर जो स्क्रू है ना स्क्रू में उसका रबर वाला वो आता है ना टाइट करने के लिए रबर का वो वाला डालेंगे उसके बाद चेक करेंगे क्या होता है आप लोग भी बताते हैं गाइस
फाइनली इधर आ गया मैं भैया के पास। आज गोप्रो नहीं लेके आया, सीधा वॉशर्ट लेके आया। अभी ये वॉशर्ट ढूंढते ना, ये वाला वॉशर्ट इतना ढूंढा, बहुत ढूंढने के बाद ही मिला है। अभी डालते इसको एक बार, क्या होता है। साउंड नहीं आए थे, ठीक है, साउंड आया तो फिर निकाल देंगे, वही निकाल देंगे, ओरिजिनल वाला डालेंगे। सस्ते का माल ने बहुत दिखा दिया भाई साहब। अभी चेंज कर रहे हैं। यहाँ ये बाइक बना रहा था तो एक प्यारा सा बच्चे लोग मिला, दिखाता आप लोगों को। देखो ये कितना प्यारा प्यारा है ना, देखो। और ये वाला तो बहुत प्यारा है, ग्रीन वाला है ना। बस ये बाइक वाला ही ऑनर समझ सकता है। अपना बाइक में कुछ होता हो तो कितना दर्द होता है करके ना। अभी भैया जी आराम से काम कर रहा है, मैं बैठा हूँ इधर। प्यारा ये बर्ड्स देखते हुए बहुत प्यारा लग रहा है। बच्चे भी कितना खुश है। मम्मी को बोल रहा होगा मेरे को भी दिलाना, वो वाला दिलाओ करके। कितना दुख दर्द कहानी चल रहा है बहुत दिन से मेरा ना इधर। बाहर से डलवाया था, क्या है। चलो कोई दिक्कत नहीं, देखते हैं। आज लास्ट है इसका, आज लास्ट ट्राई करेंगे। हुआ तो हुआ, दोनों तरफ से ये डाल रहा है, देखो, आगे से भी पीछे से भी। तो उसके बाद भी साउंड आया तो निकाल के फेंक देंगे, नया डालेंगे। चलो देखते हैं, होने के बाद आपको भी बताते हैं। लो जी, फाइनली वो भी टाइप कर लिया। वो डालने के बाद थोड़ा कम आ रहा है। अभी स्टार्ट करके देखा, थोड़ा कम आ रहा है। अभी हवा डाल रहा है पीछे भैया जी, देखते हैं। फिर अभी थोड़ी देर चला के देखते हैं, बाद में आपको भी बताता हूँ एक बार, ठीक है। चलो भैया को थैंक यू बोलते हैं। थैंक यू भैया जी, आपने कर दिया, लास्ट टाइम भी करके दिया था। अभी यही दुकान में आया था लास्ट टाइम भी, तो इधर ही करवाया, अभी भी इधर ही करवाया। अभी देखते हैं, हो गया तो घर में जाके एक बार बोलते हैं, क्योंकि आज गोप्रो नहीं लाया तो सीधा इधर से लेकर आया, तो फ़ोन ही लेकर आया। तो बस देखते हैं, घर में जाके बताता आपको। बाइक वाइक का काम भी बराबर से हो गया एकदम सा। वो अभी ना क्या, एकदम से साउंड बंद हो गया। तभी सुबह आ रहा था, तो लास्ट टाइम आ रहा था। अभी वॉशर डाल के वो वाला क्या वाला रबर वाला वॉशर डाल दिया, तो बराबर से अभी साउंड नहीं आ रहा है। तो इधर, और उसके बाद पानी पूरी खाया, और उसके बाद चाय लेके आया अभी हमारा दोस्त लोग के पास। हाय हेलो, ए इधर देख रहे, हाय बोल रहे भाई। इधर आया था, चाय वाय पी के जाएंगे, चाय लेके आया था, चाय पियेंगे गाइस। उसके बाद निकलते घर को। हाँ बोले सर जी। फाइनली गाइस, अब मैं भी घर पहुंच गया। टक करेंगे, खुला तो खुला है, यहाँ से चिपकेला आ गया है। मैं पहुंच गया, रावण का दवाई भी खरीद लिया। तो इसको देखिए क्या कर रहा है, अभी सो रहा है होगा, अभी भी सो रहा है। देखो भाई साहब, अभी भी सो रहा है भाई साहब, बाप रे बाप। ठीक है भाई साहब, आज सॉल्व भी हो गया, कम हो गया, अच्छा हुआ। ठीक है भाई, इस वीडियो को शायद एंड करते हैं, क्योंकि अभी बनाने लायक कुछ है ही नहीं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए वीडियो में लाइक कर देना, शेयर कर देना। और कैसा रहा अभी भाई, कैसा है? ठीक चाली दवाई खाने जस्तै हो नि त। अभी दवाई खा के सोया था ना, तो पसीना निकालने, स्वेट निकालने से थोड़ा कम होता है ना। ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट मस्त वीडियो में, राइड वाला वीडियो में। ये वीडियो ऐसे रहा, सॉरी गाइस उसके लिए। मिलते हैं, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो गाइस, बाय बाय।